सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रियलमी डिवाइस में आपका ब्लूटूथ कनेक्ट तो है, बट आपको अगर वहाँ पे साउंड नहीं आता है, आपने काफ़ी कुछ ट्राई भी कर लिया बट फिर भी आपका ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद साउंड नहीं आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो सिंपल आप यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करेंगे। पहला मेथड तो ये है कि आप अपने रियलमी डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकंड आपको जाना होगा आपके रियलमी डिवाइस की सेटिंग्स पे, एंड यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। अगेन आपको स्क्रॉल डाउन करना है, बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें एंड रीसेट फ़ोन पे आप लोग क्लिक करिए। ठीक है, आपको जो पहला ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क का सेटिंग्स का, सिंपल आपको अपने रियलमी डिवाइस के जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।